किसान की कहानी। वाल अक कहानियाँ। गरीब किसान की कहानी। अक गाँव की कहानियाँ। गरीब किसान की राजू की कहानियाँ। गरीबी कियासन की कहानियाँ। कहानियाँ से जुड़े सबलयाथ। गरीब किसान की जुड़े से प्यासीन। मनुझरी अर्जुन की कहानियाँ। धुनधारी अर्जुन कहानी से जुड़े सबदाय। धनुधारी अर्जुन की कहानियाँ से जुड़े प्राग्दिशन। खुश पर भरोसा सबदाय स गरीब किसान राजू। कभी एक समय राजू नाम का एक दयालु किसान रहता था। उसके पास एक छोटी सी झोपड़ी थी जिसकी छत सूखीदास बनी थी। राजू बड़ा ही गरीबी सी का नसीबी था, पर उसने अपनी गरीबी से कभी नहीं मानती, नहीं हारी थी। राजू अपने खेतों में बहुत मेहनत किया, बहुत करता था। उसकी मेहनत से इस पासल असका खेत सब्जियों से भरा हुआ था। माटे लाल टमाटर कुछ कुरकुरी रहती बीन्स और चमकदार बैगन। राजू हर दिन बहुत मेहनत करता, अपने पौधों को सींचता और घास निकालता था। लेकिन इस साल बारिश के बाद लुकाछुपी खेल रही थी। सूरज एक विशाल गलमी दीपक की तरह चमकता, जिससे जमीन सूख जाती थी और छमछाया प्यार